क्या आपको भी कुछ इस तरह का साउंड बनाना है? अरे हाँ, आप इस टाइप की आवाज अपने फोन से बना सकते हो। एक छोटी सी ट्रिक है, वीडियो को सेव कर लो ताकि भूल ना जाए। आपको चले जाना है सिंपली इस वाली वेबसाइट पर और यहाँ पर आपको जो चीज बुलवानी है यहाँ पर टाइप कर देना। लाइक मैं ये टाइप कर रहा हूँ एंड इसके बाद नीचे लैंग्वेज पर आपको जिस लैंग्वेज में आपको अपनी वॉइस चाहिए उस पर सिलेक्ट कर लेना। मुझे हिंदी में चाहिए तो मैं हिंदी सिलेक्ट कर लूँगा। अब नीचे से सबमिट के बटन पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद 1 से 2 सेकंड में नीचे मेरी वॉइस तैयार हो जाएगी। अब मैं इसे प्ले के बटन पर सुन सकता हूँ, डाउनलोड बटन डाउनलोड भी कर सकता हूँ। देखा कितनी आसानी से आपकी वॉइस डाउनलोड हो गई। ना अब थैंक्स बोलने की जरूरत नहीं है, नीचे से फॉलो के बटन में मुझे फॉलो कर लो, क्योंकि ऐसी टिप्स एंड ट्रिक वाली वीडियो मैं डेली लाता रहता हूँ।